हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज का सीन कुछ ऐसा है कि अपन जा रहे हैं अपने गाड़ी का काम करवाने के लिए। उसमें प्रॉब्लम आ रही है टेपिट की, टेपिट में से आवाज़ आ रहा है, तो अपन उसका काम करवाते हैं आज। तो बजरंगबली की जय बोल के अपन निकलते हैं। अपने को जाना है सीधा शोरूम। इधर से लेफ्ट, तो अपन निकल चुके हैं अब। अपन ने एक बार में सर्विस कराई थी तो उसमें प्रॉब्लम इंजन में आ रहा था, गाड़ी पिकअप नहीं ले रही थी। तो अपन ने थोड़ा इंजन साफ करवाया था, इंजन ओपन करके। तो मैकेनिक भैया ने उसको थोड़ा टेपिट को लूज ही छोड़ा था। तो अपन है स्वच्छता का शहर इंदौर में। इंदौर के अभी बाईपास पे अपन। इंदौर यहाँ से आता है कम से कम 10 से 12 किलोमीटर के समथिंग। शोरूम में जाके देखेंगे पहले, क्योंकि सुबह अपन ने भैया को कॉल किया था तो भैया बोले आज गाड़ियाँ बहुत है शोरूम में, तो एक्सीडेंट वाली गाड़ियाँ बहुत आई है। तो बोले देखते अगर तुम्हारा काम हो जाएगा तो करा देंगे, नहीं तो फिर अपने को बाहर से काम करवाना पड़ेगा। तो ऐसा जाके देखते हैं अपन अब क्या सीन है। तो घर से तो निकल गए अपन। आपको गाड़ी के साउंड में पता ही चल गया होगा कि देखो, आप देख सकते हो आप, इंजन से आवाज़ आ रही है टेपिट की। और थोड़ा टाइमिंग में भी है, कुछ लग रहा है 19-20। ट्रैफिक भैया, ट्रैफिक। नहीं निकल सकते, नहीं निकल सकते। तो अपन आ चुके हैं अभी राउत सर्कल पे। यहाँ से अपने को जाना है राइट। यह है मुंबई आगरा हाईवे था।
अपन जा रहे अपन शहरों की गली में। फटाके फूट रहे फटाके। ये वाले शोरूम में नहीं जाना अपने को, आगे वाले शोरूम में जाना है अपने को। पेट्रोल देखते भी आगे अगले वाले पेट्रोल पंप पे। एक ही डंडा है अभी तो। अपने को गाड़ी पे अभी स्टिकर भी चिपकाने हैं, क्योंकि अपने चैनल का लोगो, उसके बाद अपना चैनल का नेम लगाना अपने को। देखते जाएंगे किसी दिन, यहाँ देखते आज अगर टाइम मिल जाता है तो आज कर लेते हैं। तो सर जितने भी लोग आप देख रहे हो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि आप सब्सक्राइब करोगे तो हाँ मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा, मैं भी अच्छे वीडियो बनाऊंगा। क्योंकि आपका सपोर्ट ही है बस जो है वो, आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं है। ये देखो महारथी भैया। भैया उसका काम करवाना था, टेपिट का। वो खुला छोड़ा था ना भैया ने, थोड़ा लूज छोड़ा था, तो उसका काम। चलो है ना। तो भैया अपना गाड़ी का हो गया काम सही 60। लेट्स गो। तो हो गया अपने गाड़ी का काम अभी सही। इंजन से आवाज़ आना तो बंद हो गया है। ट्रायल ले लिया अपन ने अच्छा। तो अभी देखते हैं क्या होता है आगे चल के। थोड़ी किलोमीटर चला लेते, 20-25। जो अपना स्पार्क लगाता है वो भी डैमेज हो गया था, जल गया था वो भी, तो चेंज करवाया।
आवाज़ तो बंद हो गई है प्रॉपर तरीके से। सिग्नल ब्रेकर।
देखते केले ले जाते हैं कुछ। तो अपन ने ले लिए कुछ फ्रूट्स। अपन लगते हैं अपने घर वाले रास्ते पे। सर्विस रोड। ये बन रहा है बाईपास। कुछ दिनों के बाद है फिर चालू हो जाएगा बाईपास। धूल। तो अपन लग चुके हैं अभी नेशनल हाईवे पे। ये है मुंबई आगरा नेशनल हाईवे। ये साइड आगरा है, अपने पीछे वाले साइड मुंबई। ये जाता है रास्ता ग्वालियर और आगरा, दिल्ली। अपन दिल्ली जाएंगे तब यही रास्ते से जाना पड़ेगा अपने को। यही रास्ता जाता है दिल्ली। और जब मुंबई आएंगे तो अपने पिछले वाले रास्ते पे जाएंगे अपन मुंबई। जब मुंबई जाएगा अपन हमें गाड़ियाँ डालनी रॉन्ग साइड पे, तो अपन चलेंगे रॉन्ग साइड से चलेंगे। अभी थोड़ा काम है रॉन्ग साइड पे तो, क्योंकि ये था रास्ता। पर चलो ठीक है, अपन जाते हैं आगे से ले लेंगे राइट क्रॉस पर। ये देखो ये ट्रक वाले भी ऐसे चलाते हैं कि दोनों साथ साथ में क्या पता क्या बातें करते करते जाते हैं। तो हमें और एक काम था, अपन ने वो काम नहीं करवाया, अपन याद भूल गए। चलो नेक्स्ट टाइम देखते हैं, अपन कर लेंगे, क्योंकि अभी टाइम भी हो गया, 2 भी बज गए। अपना काम था, अपने को नाम का अपने लोगो लगवाना था राइडर प्रद्युम्न काफ से। देन यूट्यूब का सिंबल एंड राइडर अपने चैनल की हेडिंग। तो कभी और देख लेंगे, कल परसों में देखते। यहाँ से अपने को जहाँ कट मिलेगा वहाँ से राइट लेना है। शायद आने वाला है। ओके आगे आगे ये कट देखना, कट कितना मुश्किल है। तो ये ओ हार्ड वाला कट है ये भैया। ओके आ रही है क्या गाड़ी? ओके भैया ने बता दिया था अपने को कि गाड़ी आ रही है। कभी ऐसे रास्ते में गलती से भी मत देखना, क्योंकि आगे पीछे पहले देखो, बहुत रिस्क रहता है। हाथ छोड़ के देख लेते हैं अपन, अभी भी वाइब्रेशन कर रही है क्या गाड़ी? हाँ थोड़ा सा है उसमें 19-20। क्या पता यार क्यों वाइब्रेशन कर रही है इतना।